इधर दिखा दो। ये देखिए डिस्बल्ज है, इधर हर्निएशन है, इधर भी डिस्बल्ज है, नर्व कंप्रेशन कर रहा है। सर्वाइकल में भी बैक चला गया है, लॉर्डोसिस पोस्चर एकदम कम होकर के बैक में चला गया है, और लिस्टेसिस भी है। नर्व कंप्रेशन बहुत ज़्यादा है, पैरों में दर्द बहुत ज़्यादा इनको जा रहा है। एक एडजस्टमेंट इनका कर रहे हैं। एक तरफ कर लीजिए, नेक एक तरफ कर लीजिए। करो, लेटाओ हर्षित। अभी हम लोग इनका एडजस्टमेंट कर रहे हैं। ढीला छोड़ेंगे, गुड।